नाम है रवि। मेरा नाम है निखिल। आज का कोई चैलेंज नहीं होने वाला है। आज ऐसे ही हम लोगों को पानी भात खाने का मन कर रहा था, तो हम लोगों ने बोला कि चलो आज पानी भात खाएंगे। तो एक आप लोगों से पूछना चाहता हूँ कि बहुत सारे गांव में, बहुत सारे जगहों में इसका अलग अलग नाम से बुलाते हैं इसको। तो हम लोग का लैंग्वेज में इसको बोलते हैं माटी रखा, और निखिल का भाषा में क्या बोलता है निखिल खुद बताएगा। हम लोग की भाषा में इसको बोलते हैं माड़ भात। तो आपका भाषा में क्या इसको बोलते हैं आप कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है ना। तो आज का कोई टाइम लिमिट नहीं होने वाला है, आज सिर्फ मजा लेने के लिए खा रहे हैं ऐसे ही। अगर आप लोगों को भी खाना होगा तो आप लोग आ सकते हैं, हम लोग के पास एड्रेस मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है ना। तो लेट ना करते हुए स्टार्ट करेंगे हम लोग। 3 2 1 आज नहीं बोलेंगे, डायरेक्ट हम लोग खाएंगे आराम से, ठीक है ना। पहला नमक, ये है टमाटर, प्याज और लहसुन, उसके साथ मिर्चा है, और ये अलग से हम लोग प्याज यहाँ रखते हैं। तो रेडी है, चलो स्टार्ट करते हैं। चटकारा मस्त है। अगर आपको मूड खराब होगा ना, इसको खा लेंगे ना, मजा आ जाएगा। हम लोग का जो कैमरामैन है उसका मुंह में पानी आ गया। लाट पानी पानी कर दिया मुझे। मतलब इतना इंटरेस्टिंग है ये खाना, देखने वाला का मुंह से पानी, देखने वाला का मुंह से जरूर पानी निकलेगा। बता लोगों कहाँ कहाँ से पानी आता है। अगर आपको विश्वास नहीं होता आप घर में खुद ट्राई करके देखिए। कुछ तो बोल, आगे बोल। मतलब इतना अच्छा लगता है ना, खाने के बाद दिमाग काम नहीं करता, खाना और आगे जाना। इस खाने का फायदा मैं बता रहा हूँ, आपका अगर बॉडी में पानी का कमी है तो उसको पूरा कर देता है, और ये पानी पिएंगे ना आपका बहुत सारा रोग से भी आपको बचाएगा। तो इसका इस पानी और इस खाने का बहुत फायदा है। वो ये सिर्फ गांव के लोग ही बेटर जानते हैं, शहर के लोग क्या जाने यार, तुम लोग क्या जानोगे यार, सिर्फ पिज्जा बर्गर और क्या। कभी पानी भर खा के देखो, लाइफ जीने का मजा ही अच्छा है। ओके मान लो अगर ये चैलेंज होता तो कैसे खाते हैं, मैं दिखा रहा हूँ आपको कैसे खाते हैं। रेडी रेडी 3 2 1 ऐसा होता तो देखने में मजा नहीं आता, इसलिए आप लोग आराम आराम से खाते हैं, है कि नहीं। कैमरामैन का नीचे पूरा समुंदर हो गया, मुंह का पानी आ के अभी थोड़ा देर में डूब जाएगा। आप लोगों को पता नहीं वो कैमरामैन कौन है, आज उसका चेहरा मैं आपको दिखाऊंगा कैमरामैन कौन है। लेके आओ मुझे। ये है हम लोग का कैमरामैन सन्नी।
इधर लगा हुआ है निखिल, घर से फोन आया उसका। बहुत लोग बताया पे नोचे दगा करना, अगर बाम बताया पे तो बताए पे मतलब कुछ नहीं। की होते रहा। हम लोग अभी बीच में मजाक चलते रहता है, ये अपना बंगाली में बात करता है तो मैं अपना संताल में बात करता हूँ, इसका भाषा मैं नहीं समझ पाता हूँ, मेरा भाषा ये नहीं समझ पाता, लेकिन मजाक बहुत आता है। पोखर बात का जो सबसे इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट पार्ट है वो है पानी। पानी अगर नहीं पीते हैं तो पोखर बात खाने का क्या फायदा है, ये नहीं तो अभी हम लोग इसको चैलेंज इस तरह करेंगे कौन पहले पी लेता है। पानी का क्वांटिटी सेम है, ऐसा नहीं कि मेरा ज्यादा कम, बराबर है, ठीक है ना। थोड़ा सा नमक डाल देंगे। सही बात बोला, नमक डालने से थोड़ा टेस्ट अच्छा आता है। भाई और उसके साथ में आज हम आपको बताऊंगा कि हमारे भैया फर्स्ट चैलेंज जीते हैं आज। नहीं तो हर बार हारते आए हैं। हारना मेरा आदत बना है, दिए थे। हारना मेरा आदत है, और हार कर जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं, जो आज मैं जीता हूँ। अंडरस्टैंड? हाँ, तो बस आज के इतना ही। अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगे होगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन क्लिक कीजिए।